भारत का राष्ट्रीय जानवर शेर दुनिया का सबसे बड़ा और सबसे शक्तिशाली जंगली जानवर है। इनका वजन 300 किलो तक हो सकता है। ये मुख्य रूप से गुजरात के गिरवान में पाए जाते हैं। शेर की शक्ति और तेजी उन्हें जंगल का राजा बनाती है। उनका स्पीड 80 किलोमीटर प्रति घंटे तक हो सकता है। ये एक दिन में 20 से 30 किलो तक का खाना खाते हैं और 15 से 20 साल तक जीवित रह सकते हैं। शेर सामूहिक जानवर होते हैं और उनकी समाज में एक मैट्रियार्क होती है। शेरों के झुंड में 5 से 20 शेर तक हो सकते हैं और वे एक दूसरे के साथ मिलकर रहते हैं। ऐसे ही और भी इंटरेस्टिंग फैक्ट्स जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।